नमस्कार नाज़रीन, आज हम बनाएंगे ये मैंने चिकन लिए, एक बड़ी और एक पूरी चिकन ही है। इसमें मैं डालूंगी कश्मीरी मिर्च, ये मैंने फोड़ ली है। हरी मिर्चें ये अपनी मर्जी से लीजिएगा, और ये छोटी वाली है, बहुत तेज होती है, 6 से 7। और लाल मिर्च ये भी मैंने 6 ली हैं। मिर्ची वगैरह अपनी मर्जी से डालिएगा। धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून भर के लिया मैंने। नमक 1/2 टेबल स्पून। लाल मिर्च पाउडर 1/2 टेबल स्पून भर के, और हल्दी 1/2 टी स्पून ये भी भर के दिए। प्याज जाएगी 1 चॉप कर लिए मैंने, और दही जाएगा आधा कप। अदरक लहसुन ये मैं कूटूंगी, ये जाएगा इसमें 1 टेबल स्पून। और टमाटर पेस्ट 2 से 3 टेबल स्पून डालूंगी मैं। और ये स्पेशल मसाला है, इसमें मैंने धनिया लिया है कुटा भुना, और जीरा कुटा भुना, और काली मिर्चें कुटी भुनी, और छोटी इलायची के बीज, छोटी इलायची के बीज वो भी मैंने तवे पे भून के इन तीनों चीज़ों को इसका पाउडर बना लिया है। टमाटर और प्याज के मैं क्यूब्स बना के डालूंगी, और धनिया थोड़ा सा ऊपर गार्निश के लिए। और ऑयल डालेंगे 1/2 कप से कम, ये मैंने ऑयल डाला है। प्याज को हम थोड़ा सा गोल्डन कर लेंगे। अब मैं इसमें ये वाली मिर्ची डाल दूंगी, और साथ ही अदरक लहसुन कुटा हुआ। अब मैं इसमें डाल दूंगी चिकन। हम इसे भून लेंगे। देखिए हमने इसको भून लिया है 1 से 2 मिनट, और फिर मैं ये मसाले डाल दूंगी सारे। हम मसाले डाल के भून लेते हैं। ये देखिए हमने मसाला डाल के इसको इतना भुना है कि ये ऑयल ऊपर आ गया है। ये देखें ऑयल ऊपर आ गया है। अब मैं इसमें डालूंगी पेस्ट 2 टेबल स्पून। और अगर ये पेस्ट नहीं है तो आप 3 टमाटर लेके उसे पीस के वो भी डाल सकते हैं इसमें। अब मैं इसे भूनूंगी ताकि ये मिक्स हो जाए। और मैंने इसकी आंच बिल्कुल धीमी कर दी है। अब मैं डालूंगी दही। मैं इसे मिक्स करूंगी, फिर आंच तेज करूंगी। ये देखिए अच्छा सा मिक्स हो गया है। आंच मैंने तेज कर दी है। अब मैं इसे भून लूंगी। अब मैं इसमें पानी डाल दूंगी। और अब ये पक रहा है सब तरफ से, मैं इसे ढक के पकाऊंगी 5 मिनट दरमियानी आंच पे पकाऊंगी 5 मिनट ढककर, ताकि चिकन हमारी अंदर से गल जाए। यहाँ देखिए हम इसे खोल के देखते हैं, ये हमारा पक रहा है। अब इसकी आंच तेज कर देंगे। चिकन हमारी गल गई है। ये देखिए चिकन हमारी गल गई है। यहाँ से गोश्त छोड़ दिया है, हड्डी नजर आ रही है, इसका मतलब है चिकन गल गई है। अब मैं आंच तेज करके ये वाली मिर्ची डाल दूंगी, और हरी मिर्चें, और मैं इसे भून लूंगी।
मिर्ची डाल के मैंने 1 मिनट भुना है। अब मैं इसमें डाल दूंगी धनिया, कि मैंने पानी में भिगा हुआ था। प्याज और टमाटर ये देखें ऐसे क्यूब्स में काट लिया है, ये मैं डाल दूंगी इसके अंदर। मेरा सीक्रेट मसाला है, मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसमें मैंने जीरा लिया है, कुटा धनिया, काली मिर्ची कुटी और रोस्टेड, तीनों चीज़ें रोस्टेड है, और थोड़ी सी इलायची, हरी इलायची के बीज, इन सब चीज़ों को मैंने तवे पे भून के इसको कूट लिया। ये मैं इसमें डाल दूंगी 1 टेबल स्पून। अगर आप लोग बोलेंगी तो मैं इसकी रेसिपी भी दे दूंगी आपको, और अगर आप लोगों की रिक्वेस्ट आएगी तो मैं इसकी रेसिपी दूंगी। तो ये मैंने डाल दिया 1 टेबल स्पून। अब मैं इसे दम पे रखूंगी सिर्फ 2 मिनट। 2 मिनट के बाद मैं इसे डिश आउट करती हूँ। ये देखिए हमने निकाल लिया है, ये देखें बहुत मज़े का स्पाइसी बना है। आप लोग बनाएगा इसी स्टाइल में, मुझे बताएगा कैसा लगा, और अच्छा लगे तो थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा। मुझे आपके लाइक का, कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। मिर्ची वगैरह आप अपनी मर्ज़ी से डालिएगा, जो लोग तेज़ खाते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, और जो कम खाते हैं वो स्पाइसी वगैरह अपनी मर्ज़ी से डालिएगा, और बनाएगा इसी स्टाइल में, मुझे बताएगा कैसा लगा। मेरा फेसबुक पेज है, उसे ज्वाइन कीजिएगा, कुकिंग विद सहर सैयद, और वेबसाइट है उसे देखिएगा, cooking with sehar syed.com। और अब मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।